आइए बात करते हैं अगले कॉलर से। स्वागत है आपका। बात करा रही। हेलो। हेलो। हाँ जी, नाम क्या है आपका? आशीष ठाकरे, एमपी से। अच्छा, आपका सवाल क्या है? मुझे खट्टे खाने से खांसी होती है, कुछ ठंडा खाता हूँ और 1-2 साल से खांसी मेरे चल ही रही है। आपकी एज क्या है? 12 ईयर। अच्छा देखिए, इतने समझदार बच्चे हैं, मम्मी आपकी साथ में बैठी हैं और खट्टा खाने से तो खांसी होगी। बाहर की चीज़ें जो खट्टी आप खाएंगे उनसे खांसी होगी। जो मम्मी खट्टी चीज़ खिलाएंगी उससे खांसी नहीं होगी। मम्मी जो बनाती है वो उसमें ममता बहुत होती है। बाहर से जो आप लाते खरीद के खाते हैं ना, उसमें ममता नहीं होती। अच्छा देखिए, अगर बहुत खांसी रहती है तो ज़रा सा वो आती है ना, पीपलें होती हैं किचन में के गरम मसालों में, ज़रा सी तोड़ के मुंह में रखें और चूसते रहें, चबा के खा जाएं, गर्म पानी पी लें दिन में 2 बार, तो ये खांसी आपकी अच्छी हो जाएगी इस घरेलू नुस्खे से। समझ लीजिए, पीपलें होती हैं, पीपलें आप सर्च भी कर सकते हैं, गरम मसालों में होती है, 1-1.25 इंच की लंबी होती है, बड़ी खूबसूरत सी होती है। तोड़ के चूसते रहें, चबा के खा जाएं, गर्म पानी पी लें और खट्टा छोड़ दें कुछ दिन के लिए, फ़ायदा मुमकिन है। बात करते हैं अगले कॉलर से। स्वागत है आपका। राजकुमार जी। हाँ जी। मुझे जो है कब्ज आता है बहुत ज्यादा। कब से है? मुझे कब्ज जो है जी कम से कम 1-1.5 साल से है। उम्र क्या है आपकी? उम्र मेरी जो है 35 साल। ठीक है जी, कब्ज़ के बड़े अच्छे अच्छे नुस्खे हैं। सबसे पहले तो कैस्टोल ऑयल आता है जो हर मेडिकल स्टोर पर मिलता है। कैस्टोल ऑयल, ये अरंडी के तेल को कहते हैं, हम गांव वाले अरंडी का तेल कहते हैं इसे आसान भाषा में। तो ये 2 चम्मच आप पिए और छोटे चाय के चम्मच, और गर्म पानी पिए 5 बार। इससे भी आदमी का पेट अच्छा होता है। ये अच्छा नुस्खा है एक। और बेल पत्थर या पत्थर बेल जिसे कहते हैं, वो जब चल पड़े उसे खूब खाया करें और पानी खूब पिया करें। बेल पत्थर के साथ पानी पीना बड़ा अच्छा है, इससे हमारा पेट अच्छा हो जाता है। अभी अगर बेल पत्थर का मुरब्बा मिलता है, वो 1-1 पीस सुबह शाम खा लिया करें तो उससे भी फ़ायदा होता है। ये सिस्टम ठीक करने के इलाज है। और एक नुस्खा आपको लिखवा देता हूँ, वो अगर करें तो ये सुपर कहलाता है नुस्खा। सौंफ, धनिया, आंवला और मेथी दाना। सौंफ, धनिया, आंवला, मेथी दाना को पाउडर बना लें, 200 ग्राम लेकर, यानी 800 ग्राम होना चाहिए। और एक आता है नमक जैतून। नमक जैतून रसायन जैतून को कहते हैं हिंदी में, रसायन जैतून, और हम लोग आसान भाषा में नमक जैतून और इंग्लिश में अस्टेक जैतून। ये 150 ग्राम लें और इसमें मिलाकर पाउडर बनाएं, 1-1 चम्मच सुबह शाम खाया करें, खाने से पहले या खाने के बाद भी ले सकते हैं, तो इससे आपको फ़ायदा मुमकिन है। जी। दिल्ली से अगली कॉलर है अस्मा परवीन हमारे साथ। स्वागत है आपका। जी हेलो। हाँ जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम। जी मुझे ना, मैं खाना खाती हूँ ना, मुझे ये परेशानी है, मैं खाना खाती हूँ ना तो मेरे ना कलेजे में यहाँ दर्द होता है बहुत ज्यादा। कब से दर्द है ये? जी मेरे दर्द होता है कलेजे में और पेट भी मेरा ठीक नहीं रहता है। अच्छा, आपकी उम्र क्या है? मेरी 31 है। ठीक है। हाँ, अस्मा आपका सवाल पूरा हो गया, तो मैं बात करूं। पेट में पेचिश रहती है। पेचिश सी रहती मैंने है? दवाई मंगा ली है, गोंद मरिंगा मंगाया मैंने। अच्छा, लेना शुरू किया आपने? जी अभी शुरू नहीं किया है, क्या मिलाना है ये नहीं पता मुझे। बताया तो था लेकिन मैं ठीक से नहीं सुन पाई, कितना मिलाना है ये भी नहीं पता। ठीक है। अच्छा, आपको कब्ज रहता है, कुछ ऐसा परेशानी है? ठीक है।
आप इसे ऐसे ही लीजिए, इसको पाउडर बनाइए और आधा ग्राम 1 गिलास पानी में मिलाकर या नारियल पानी में मिलाकर, बहुत तेज़ करना है तो नारियल पानी में मिलाकर, वरना पानी में मिलाकर इसका पाउडर दिन में 1 बार या 2 बार पीजिए। और ये अच्छा है, उसी वक्त से फ़ायदा शुरू हो जाता है और ये ख़त्म होते होते आपको मुकम्मल फ़ायदा मुमकिन है। बात अगले कॉलर से, स्वागत है आपका। अगर आपको मेरी आवाज मिल पा रही है तो आप अपना नाम बता दीजिए और टीवी का वॉल्यूम कम कर दीजिए। रामलाल गोस्वामी जी, जय हिंद सर, बताइए क्या सवाल है। सवाल ये है कि आधे सर से बस लेके दाहिने साइड आपकी आवाज़ सही नहीं आ रही, अगर पंखा चल रहा है तो बंद कर दे। पंखे की हवा अगर आपको लग रही है मोबाइल को तो वो आधी आवाज़ वो ले जा रही है, आधी हमारे पास आ रही है। साफ बोले, आपकी आवाज़ साफ नहीं आ रही। पंखा चल रहा है तो उसे बंद कर दीजिए ज़रा। ठीक है। हेलो जी बताइए। दाहिने साइड के सर से आधे सर से लेके इधर पैर तक के दर्द होता है और हल्का हल्का जलन होता है। ठीक है, ठीक है। आयु बता दीजिए अपनी। अरे आयु कितनी है आपकी, उम्र कितनी है? उम्र है 64 साल चालू है। अच्छा, और कितने दिन से है ये रोग, कितने दिन से है? ये तो करीबन 10-15 साल हो गए सर। ठीक है, ठीक है। तो देखिए, गौर से सुनिए मेरी बात और बहुत गौर से सुनिए। देखिए, ऐसे सीधा बैठे मेरी तरह और ये एक्सरसाइज करना शुरू कर दीजिए। ये रोज़ाना 3 मिनट करना है, ठीक है? 3 मिनट ऐसे, ये 3 मिनट। ये आपके गर्दन से ऊपर के हिस्से का इलाज है और 10 दिन में फ़ायदा शुरू होगा इसमें। और या तो आपको मिल जाए गौनसिया असली, आधा ग्राम, फिर सुबह शाम खाना है पानी से, बगैर चर्बी के दूध से या जूस से भी ले सकते हैं, जैसे आपको आसानी हो। चर्बी वाला दूध आपके लिए अभी अच्छा नहीं है। इस उम्र में चर्बी का दूध हम पी लेते हैं, लेकिन वो हमारे खून में बहुत चर्बी बढ़ा देता है, तो बगैर चर्बी का दूध बेहतर है। गौनसिया एक ऐसा गोंद है जिसे काला गोंद भी कहते हैं और ब्राउनिश किस्म का होता है, ब्राउन सा होता है, डार्क ब्राउन। और इसे आधा ग्राम सेवन करते हैं खाने के बाद। असली मिलना ज़रूरी है, कड़वा बहुत होता है, नकली बहुत दे देते हैं लोग। असली की पहचान के लिए आप फेसबुक पर देख सकते हैं कैसा होता है, आपके सामने नज़र आ जाएगा। कड़वा बहुत होता है और 100-200 ग्राम भी मिल गया तो आपका रोग निवारण के लिए काफ़ी होना चाहिए। आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम, खाने के बाद, नाश्ते के बाद, बस 2 बार। और थोड़ा सब्र करना, क्योंकि ये 5 से 10 दिन के बाद फ़ायदा ज़रा सा शुरू करेगा। बहुत पुरानी बीमारी है। और वज़न उठाने का परहेज़ करें। हो सके तो घर में एक कुर्सी वाला वेस्टर्न टॉयलेट ज़रूर हो, तो आपको बहुत जल्दी फ़ायदा मुमकिन है। ये नहीं होगा तो बहुत देर में फ़ायदा मुमकिन है। जी, अगले कॉलर हैं बिहार से मंडल जी, स्वागत है आपका। जी बताइए, प्रश्न करिए। मुझे जो आज 20 साल हो गया, पूरा बदन में इचिंग होता है। बहुत दवा किए लेकिन छूटता नहीं है अभी तक। तो कोई दाने निकलते हैं खुजली पे? दाने तो कहीं कहीं निकल जाते हैं, खुजलाता है बहुत। रात को भी रात दिन हर टाइम में हाथ पैर सब जगह खुजली होता है। ठीक है जी। अच्छा, देखिए, एक आता है कलौंजी का नमक। याद रखें, कलौंजी जो हमारे किचन में पाई जाती है, काली काली, जिसे कभी भी हम इस्तेमाल नहीं करते, ये बहुत अच्छी दवा है। इसका एक रसायन आता है जिसे नमक कलौंजी या कलौंजी का नमक कहते हैं। ये 100-200 ग्राम ख़रीद लें और ऐसे चुटकी में 2 चुटकी, ये चुटकी है, पानी में मिला के दिन में 1 बार
या 2 बार लिया करें। ये 100 ग्राम भी आपने ले लिया तो आपकी बीमारी के लिए काफ़ी होना चाहिए। दिन में 2 बार भी ले सकते हैं इसको पानी में मिला के। कितनी भी पुरानी खुजली हो, इससे फ़ायदा होना मुमकिन है। जी, अगले कॉलर हैं हजारीबाग से परवीन हमारे साथ, स्वागत है आपका। हेलो। हाँ हेलो। बताइए। जैसे मेरा परिवार का घुटना में बहुत चक्री जो है, टेवना वाला घुटना में बहुत दर्द है जी। जो उसको पैर फूल जाता है। ये आपकी पत्नी की हो रहा है दिक्कत? हाँ। उम्र क्या है उनकी? 45 वर्ष। ठीक है। कम का। हाँ देखिए, एक प्रोग्राम में 4-5 बार कम से कम मैं बताना ही पड़ता है, क्योंकि इतने रोगी हैं। और जिस दिन ये मेरा मैसेज हर घर में पहुंच गया कि एक गोंद स्याह होता है जो बहुत ज़्यादा कड़वा होता है और नकली भी मिल जाता है। असली गोंद स्याह अगर आप ख़रीद सकें तो आधा ग्राम सुबह, आधा ग्राम शाम पानी से, बगैर चर्बी के दूध से या जूस से, जैसे भी आपके हालात हैं उन्हें दें। 2 टाइम, नाश्ते के बाद और रात को खाने के बाद। ये गोंद है जो अलग टाइप का गोंद है, कड़वा बहुत होता है। और ये 2 टाइम खिलाएं और 100 ग्राम भी अगर ख़रीद लिया तो ये 10-12 रुपये रोज़ की खुराक पड़ती है। एक दिन में 2 बार खाने में 10-12 रुपये रोज़ खर्च होते हैं। गरीबों के लिए बड़ा अमृत कहा जाता है इसको। काम रईसों पर भी करता है, लेकिन रईस लोग महंगी दवा भी ले लेते हैं। वो तो 200-400 रुपये रोज़ की दवा भी खा सकते हैं, लेकिन गरीब लोग 10-12 रुपये रोज़ की दवा से ज़्यादा नहीं ले सकते। तो ये आप ले लीजिए असली। और हो सके तो वेस्टर्न टॉयलेट, ये कुर्सी वाला टॉयलेट आपके घर में हो। अपनी पत्नी के लिए इतनी कुर्बानी ज़रूर दें, क्योंकि हर घर में एक जोड़ों के दर्द का मरीज़, कमर दर्द का मरीज़ ज़रूर होता है। आज ज़रूरत होगी कि हर घर में एक वेस्टर्न टॉयलेट हो। ये आप इस्तेमाल करें तो आपको फ़ायदा मुमकिन है। जी, यूपी से नेक्स्ट कॉलर है रेशमा, स्वागत है आपका। सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, आपका सवाल क्या है? मैम मैं कल फोन किया था, वो बेटे को जो डेंगू हो गया था तो डॉक्टर साहब ने बताया था वो पपीते का पत्ता पीस के देने के लिए। और मैं इनका शुक्रिया अदा करती हूँ, इनका लाख लाख शुक्रिया जो मेरे बेटे की प्लेट अच्छी हो गई, आज वो ठीक है। बेटा देखो, मैंने कहा था ना कि आप दौड़ के जाइए। क्या बताया था आप बताइए। देखिए पब्लिक सुन रही है आपको, लाखों करोड़ों लोग। बताइए मैंने क्या बताया था, कब बताया था, कितना बताया था? कल आपसे पूछा तो आपने बताया कि पपीते का टुकड़ा दीजिए, ऐसा तो खाया नहीं बेटे ने। फिर मैंने उसे पीसा, उसमें अरक निकाला तो बेटे को खिलाया, जबरदस्ती खिलाया। वो कह रहा मुझे उल्टी आ जाएगी, उल्टी नहीं पी लो। उसे खिलाने से मैंने 2 बार थोड़े करके खिलाया तो बेटे आज खूब हो गए, 1.5 लाख से भी ऊपर पहुंच गए। इतना फर्क हुआ। एक बेटे का सवाल और है डॉक्टर साहब, ये जो मेरा बेटा ने माजूना पोलियो वगैरह मंगवाया था और वो खा रहा वो ही कमी का वो, तो अब बेटे को उससे नींद नहीं आ रही, बहुत नींद परेशान है कि वो पहले जो पढ़ा करे रात में जागने का, फिर दिन में सोने का, अब वो दिन में भी नहीं आ रही, रात में भी नहीं आ रही। आज सर में भी दर्द हो गया, कम से कम 10-15 दिन हो गए ऐसा करते करते। अब वो पेनकिलर ले रहा, वो सर में दर्द की, वैसी नींद की गोली ले रहा। तो मैं उसके बारे में भी पूछना चाह रही। ये कोई दूसरा बच्चा और है मेरा जी? ये दूसरा बच्चा है? ये दूसरा बच्चा। तीसरा बेटा भी है मेरा, बीटेक का हुआ है तीसरा बेटा। उस टाइम 25 साल का बेटा है वो मेरा। और 25 साल का बेटा, वो कम से कम 45 किलो वजन है उसमें। बहुत वो इतना कमजोर है, इतना पतला है कि ना भूख लगती, तो भूख लगती ही नहीं, बस पढ़ाई में पड़ा रहता, सो जा, पढ़ता रहे, सोता रहे। तो उस सेहत के लिए कह दिया था कि डॉक्टर साहब ने मेरे बारे में पूछ रहे मम्मी कि मुझे भूख लगे जो मैं खुल के खा सकूं, सेहत मेरी अच्छी हो जाए। ठीक है, बहुत मुबारक कि आपने मुझ पर यकीन किया। और देखिए प्लेटलेट्स के लिए कल इन्होंने फ़ोन किया था और आज ये फ़ोन कर रही हैं। मैंने कहा था कि अभी फ़ौरन जाइए और पपीते का पत्ता फ़ौरन उसको खिलाइए, पिलाइए। जिनको भी प्लेटलेट्स कम हो जाती हैं, डेंगू जिनको हो जाता है, यानी खून पतला हो जाता है जिसका मच्छर के काटने से, जिसे डेंगू कहते हैं, ये दुनिया का बेहतरीन नुस्खा कहलाता है।
पपीते का पत्ता पीस के पिला दीजिए। और इनका कल से आज तक इनका जो क्रिएटिनाइन था वो कंट्रोल हो गया। और अगर 2-4 खुराक और दे दी तो क्रिएटिनाइन और ज़्यादा उनका खून और भी ज़्यादा हो जाएगा, ज़रूरत से ज़्यादा। आपको अभी तो एक आध बार चेक कराना ही पड़ेगा। तो ये बहुत मुबारक है बच्चे के लिए। ऐसा मैंने आपको सुनाया था कि किसी ने मुझे फ़ोन किया और उन्होंने ये पिला दिया और बच्चा ठीक हो गया, तो बड़ी दुआएं दी उन्होंने। अच्छा, जिसको भूख नहीं लगती उनका जो खाना बनाएं तो उसमें इतनी अदरक और इतना लहसुन डालें, घर के खाने में ही डालने लगे। ये खाएंगे तो भूख भी खूब लगेगी और खाया भी खूब जाएगा। माजून अखरोट प्याज देते रहें, इससे दिमाग भी बढ़ता है और जिस्म भी बढ़ता है। और क्या सवाल था इनका? यही था कि एक बच्चा जो है बहुत कमज़ोर है। हाँ, एक को नींद नहीं आती, आप उस बच्चे पर नज़र रखना। इस वक्त माहौल बहुत ख़राब है और नींद के लिए इतने कम उम्र बच्चे को अगर नींद की दवा लेनी पड़ती है तो फ़िक्र की बात है। और दवाई अगर लेनी ही पड़े तो जैतून का सिरका मंगा लीजिए, 3-4 चम्मच पानी मिला के पिलाया करें। अगर नींद की गोलियों की आदत पड़ गई तो ज़िंदगी भर छोड़ नहीं पाएगा। बच्चे ड्रैगिस ना हो जाएं, आप उन पर नज़र रखिए। बच्चों को आपने पढ़ा लिया, बहुत बड़ा काम किया, लेकिन ये बिगड़े भी ना, ये भी आपकी घर वालों की जिम्मेदारी है। बिल्कुल। हकीम साहब, 25 साल का जो इनका बेटा है वो पेन किलर भी साथ में लेता है। हाँ, तो मैंने बताया ना कि वो लेंगे तो सुकून मिल जाएगा। और अगर गर्दन में ज़्यादा दर्द है तो ये एक्सरसाइज देखिए बहुत अच्छी है। ये 3 मिनट और ये 3 मिनट कराया करिए तो गर्दन की रगें अपनी जगह पे आ जाएंगी, डिस्क अपनी जगह पे आ जाएंगी। बच्चों की आपको काफ़ी फिक्र रहती है। मैं दुआ करूँगा कि आपके बच्चों के लिए ऊपर वाला आपकी मदद करे।